डॉक्टर किनवुड का ऑफिस दूसरे माले पर है। मुझे यकीन है कि हर बार की तरह तुम यहाँ से भागना चाहती हो और मैं वो होने नहीं दूंगी। देखते हैं कौन जीतेगा। तुम्हारे स्कूल काउंसलर के नोट्स पढ़े। ये एक सेफ जगह है वेंसडे, जहाँ हम हर चीज के बारे में बात कर सकते हैं। तुम्हारी सोच, भावनाएं, नजरिया, पर्सनल फिलॉसफी। और मेरी पर्सनल फिलॉसफी है मारो या मरो। सेशन बाकी है। पता है, थेरेपी के जरिए हम खुद को समझना सीखेंगे। क्या तुम एक ऑथर बनना चाहती हो? मैं जानती हूँ कि तुमने एक टीनेज लड़की पर 3 किताबें लिखी हैं। क्या उसके लिए कोई पब्लिशर मिला? एडिटर्स अक्सर अपनी तंग सोच और डर में जीते हैं। एक ने मेरी राइटिंग को बेतुका और मनहूस कहा और ये भी कहा कि मैं अपने दिमाग का इलाज करवाऊं। फिर तुमने क्या किया? उन्हें थैंक यू गिफ्ट भेजा। क्या मैं पहले रेस्टरूम जाकर आ सकती हूँ? नेल फाइल। क्या हुआ?